नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताऊंगा प्रवासी पक्षी किसे कहते हैं। ऐसे पक्षी जो जलवायु परिवर्तन के कारण एवं भोजन प्राप्त करने के उद्देश्य से अपने घरों को छोड़कर दूसरे देश में हजारों किलोमीटर की दूरी तय करके आते हैं, वे प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। जैसे सुरखान और आपका ग्रेट कायोनेट, ये सभी आपके प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।